बैगन। रोम रोम भाइयों, सिस्टम पार देंगे। लोग रहते हैं यार यहाँ पर। भाई गिरीश का सुनने का गाना। नर की खाई में झोंका जा रहा है और ये साला पूछता है जड़ा बनना है। जड़ा बनना है। हाँ। कहड़ा हूँ, एक बार धोखा खा चुका हूँ। मगर लाडली। अरे बाप रे, वो अलग ही लेवल का बंदा था। चल झूठा। अच्छा ठीक है, समझ गया। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? क्यों? क्या हुई? कोई आपसे प्यार क्यों करेगा? कारण नरेंद्र मोदी है। ठीक है। सफेद कपड़ा। अमेरिका क्या कहता था? असंभव। अरे कहना क्या चाहते हो? बैगन। अरे मुझे चक्कर आने लग गया अब। बाप रे। पकड़ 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 पकड़। ससुर। चुप, बिल्कुल चुप। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। इधर को देख के बात कर भाई। गिरीश का सुनने का गाना। दिल ना दिया। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। चल झूठा। वाह क्या सीन है। मैं रहता हूँ हमेशा, अब भी मैं डिप्रेशन में हूँ। अच्छा मगर लाडली। हेलो, इसे भी प्रद्युमन है। मुझे गोली मार रहे हैं, बचाओ, मुझे घेर लिया गया। बचाओ। सारा देश नर की खाई में झोंका जा रहा है और ये साला पूछता है नहीं नहीं यही हर बात तो नहीं नहीं यही नहीं, अभी और सुनिए। अब नहीं मानेंगे। चल झूठा। डिप्रेशन में रहता हूँ हमेशा, अब भी मैं डिप्रेशन में हूँ। अच्छा अब तू गया बेटा, अब तू गया देख। कौन सा गाना सुनोगे? अंग्रेजी, हिंदी, बंगाली, भोजपुरी? भोजपुरी? तत्दी हाय। ससुर। वोट चोरी छुपाने के लिए कुत्तों का सहारा कौन लेता है? ए विनोद, हम तुमसे ज्यादा गरीब हैं। हेलो, हम तुमसे ज्यादा गरीब हैं। अरे भाई ये सब प्रधान जी डिसाइड करेंगे। अरे साला, इतना अलगे फ्रॉड चल रहा है। का बंदा था। चल झूठा। अच्छा एक्टिंग है। सफेद कपड़ा। कुछ तरीका है भीख मांगने का? वाह क्या लड़का है, वेरी हैंडसम बॉय। टेक्नोलॉजिया टेक्नोलॉजिया। शाबाश बेटा। तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ? तू समझा? अच्छा ठीक है, समझ गया। ये कहाँ फंस गया भाई मैं? कारण नरेंद्र मोदी है। वो अलग ही लेवल का बंदा था। बस दिन भर मोबाइल में लगे रहो, डाटा खत्म, खेल खत्म। रुको जरा, सब्र करो। मैं गरीब हूँ, मैं गरीब हूँ। सुना क्या? ये भी मेरी गलती है। नहीं भाई मेरी गलती है। नहीं मेरी गलती है। तो उससे मेरा क्या फायदा? जूस पिला दो मौसम्बी का। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या? अबे चीता ही कहते। यही नहीं, अभी और सुनिए। चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। मौत को छू के टक से वापस आ सकता हूँ। झूठ बोल रहा है। स्टार्ट करो। एक्टिंग है। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। आपका आवाज किधर देखेला लगता है मेरे को। मैंने भी तेरा थोबड़ा किधर सुनेला लगता है। ओह नो। ओ माँ गोटुरुला। आई एम सॉरी बाबू। तेरा क्या होगा कालिया? कमरा में आवा। नहीं मैं गाली नहीं दे सकता, फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे ऐसे गाली दूं, ऐसे ऐसे गाली दूं ना। देख तो कैसे शर्मा रहा है। अरे देवा, ये गड़बड़ है। लो तेरा पैजामा फटा है, तेरा पैजामा फटा। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये? एकदम कड़क माल है ना? जिस राह पे तुम चल रहे हो बेटा, एक दिन पूरी तरह फंस। चलो। नहीं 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 नहीं, नहीं।
लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? बाप रे, अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? हमें खाओ माँ कसम। गिरीश का सुनने का गाना। खेलेगा फ्री फायर। क्या बोलूं मैं इस पे? पता है इसीलिए आप अभी मेरे को रूल समझाने मत बैठना। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। हाँ भाई, कैसी लगी? आगे स्वाद। ला बाबा ला, क्या लाऊं? तूने बोला ना 5 करोड़ देगा, मस्त जोक मारा रे। ये हंस रहे हलकट हंस। हेलो हम्बा हम्बा रम्बा रम्बा कम। गाय देखो ना, देखो ना गाय, देखो ना। तू है कौन तू? हमारा शकल बुरा है तो क्या हुआ, फोटो में तो अच्छा दिखता हूँ ना। नहीं, मैं गाली नहीं दे सकता, फैमिली देखती है वरना। तो मेरे को कहाँ आना है? अच्छा बेटे, टिकटॉक ये हो। बहुत बढ़िया। और इसको खाने के लिए कहाँ आना पड़ेगा? सामने आइए। अंडरवर्ल्ड में जिक्र आया राह के नाम का। देखो ना, देखो ना गाय, देखो ना गाय, देखो ना क्या है ये गाय। So beautiful, so elegant, just looking like a wow. हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। मस्त जोक मारा रे। इधर को देख के बात कर भाई। अरे देवा। Oh no. इसे भी प्रद्युमन है। अरे कहना क्या चाहते हो? भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? चुप, बिल्कुल चुप। बिल्कुल मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ।